नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है टिनिटस, जैसे कि आवाज़ की समस्या, सर में से आवाज़ की समस्या। ये कंटिन्यू अगर आपके सर में हो रहा है तो इसमें सिम्टम्स बहुत तेज़ी के साथ बदलते हैं। जैसे आपका आवाज का सिम्टम्स आ रहा है और आपका बीपी लो है तो भी ये सिम्टम्स आएगा, आपकी आवाज कम रहेगी। अगर आपका बीपी इसमें अप जा रहा है तो ये आवाज तेजी के साथ आपके कान में आएगी। कान से आवाज निकलना, दिमाग के द्वारा कान से आवाज निकलना, और ये आपका जो आवाज आती है इसमें जैसे कि झंझनाहट, जैसे ब्लड आपका पास नहीं हो रहा है और ये नस आपकी ब्लॉकेज है, ब्लॉकेज का सिम्टम्स है और ब्लड पास नहीं हो रहा है, तो वो भी आवाज़ आपको आएगी। और इसमें आवाज़ जो है बदल बदल के आती है। एक आती है कुकर की सीटी जैसे, जैसे प्रेशर कुकर आपका चलता है और जो आवाज़ आती है ये कंटिन्यू चलती है। किसी को 4 से 5 घंटे, किसी को 12 घंटे, किसी को 24 घंटे। और इसमें जो सिम्टम्स होते हैं ये तेजी के साथ इसमें बदलते रहते हैं। दर्द भी रहता है सर में, किन्हीं के, और चक्कर की भी इसमें सिम्टम्स आते हैं, जैसे कि आंखों के आगे अंधेरा छा जाना। अगर आपकी नस ब्लॉकेज आ रही है और ये सिम्टम्स आ रहा है तो इसमें आपका दिमाग जो है इसमें कमज़ोर होगा, नसें आपकी कमज़ोर होती चली जाएंगी। इससे आपको अपने आप को बचाना है। और ये जो मैं आपको लक्षण बताने जा रहा हूँ इसमें मैं आपको बचाव, इसमें आप कैसे कर पाएंगे अपना, क्या इसमें परहेज है, क्या आपको इसमें खाना है, क्या पीना है और क्या नहीं खाना। तो ये चीज़ें मैं आपको इसमें बताऊंगा। जो प्रॉब्लम्स आपकी ये बढ़ रही है, इसमें जब आपकी ये प्रॉब्लम्स बढ़ जाएगी तो आपको इसमें चक्कर भी आएंगे, दर्द भी रहेगा और इसमें आपको बॉदरेशन भी रहेगी, क्योंकि आप इसमें कोई भी काम ठीक तरीके से नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपका ध्यान इस आवाज़ पर रहेगा। और ये सिम्टम्स जो होते हैं ये तेज़ी के साथ बदलते हैं। इसमें आपका बीपी भी अप हो सकता है, हार्ट बीट भी बढ़ सकती है, और ये प्रॉब्लम्स इतनी बढ़ जाती है कि आपकी जो आवाज़ है ये इतनी बढ़ जाएगी, आप अगर आप सोने के लिए जा रहे हैं तो इसमें भी आपको प्रॉब्लम्स आएगी। आप अच्छी तरीके से सो नहीं पाएंगे, नींद आपको नहीं आएगी। और सुबह मॉर्निंग में जब आप इसमें उठते हैं, अगर आप सो गए हैं तो इसमें आपको एक प्रॉब्लम आती है कि फ्रेशनेस ना आना, माइंड आपका बिल्कुल भी इसमें फ्रेश नहीं रहता। और ये सिम्टम्स जो होते हैं टीनी टस के सिम्टम्स होते हैं ये, और ये सिम्टम्स जो होते हैं ये जल्दी से जाते नहीं हैं। बहुत लोग इसमें एलोपैथिक दवाई खाते हैं और कंटिन्यू इसमें खाते रहते हैं, और ये प्रॉब्लम आपकी और तेजी के साथ बढ़ती है। इसमें क्या होता है, अगर आपने इंग्लिश दवाई इसमें ज़्यादा ली तो इसमें आपके सिम्टम्स और बढ़ेंगे, आपकी दिल की भी हार्ट बीट इसमें बढ़ सकती है और बढ़ जाती है। इंग्लिश दवाओं का सेवन ना करें, एलोपैथिक कोई भी ट्रीटमेंट इसमें आपको नहीं लेना चाहिए और कोई भी इसमें लाभ होता नहीं है। और कुछ लोग होम्योपैथिक का ट्रीटमेंट आसानी से ले लेते हैं, तो इससे भी आपको बचना है, क्योंकि होम्योपैथिक का ट्रीटमेंट दिमाग के लिए कभी भी आपको कोई भी मेडिसिन आपको नहीं लेनी है, इससे आपको बचना है। क्योंकि होम्योपैथिक का जो साल्ट होता है ये आपकी जो प्रॉब्लम्स है बहुत तेजी के साथ बढ़ाता है और लोग इजीली होम्योपैथिक पर चले जाते हैं। अगर आपको कोई एलोपैथिक में ट्रीटमेंट आपको नहीं मिला या आप ठीक नहीं हुए तो इजीली अपने आप ही होम्योपैथिक पर चले जाते हैं। तो इससे आपको अपने आप को बचाना है, क्योंकि ये सिम्टम्स अगर ये आपका बढ़ गया तो आपकी हार्ट बीट भी इसमें बढ़ेगी और इसमें आपका पैरों का संतुलन भी बिगड़ सकता है, गले की आवाज़ में भी सिम्टम्स आ सकते हैं, क्योंकि कान में आवाज़ आती है। ये जो प्रेशर कुकर की जो सीटी होती है,
जो आवाज चलती है ये दिमाग से आपके कान में आएगी और कान से निकलती है। और इसमें आपको एक गरम गरम एक एक हवा का भी आपको महसूस देगा, जैसे कि कोई वायु जा रही है, जैसे कान से गरम गरम वायु निकल रही है, कान से आपका प्रेशर निकल रहा है, आपको ये भी महसूस देगा इसमें। और ये सिम्टम्स जो होते हैं बहुत तेजी के साथ बदलते हैं, साउंड भी रहेगा और कान से वायु भी निकलेगी, एक हवा पास आपको महसूस देगा कि कोई हवा पास हो रही है। और ये सिम्टम्स बहुत तेजी के साथ बदलते हैं। तो इसमें आपको एलोपैथिक ट्रीटमेंट नहीं लेना है, इससे आपको बचना है। होम्योपैथिक कोई ट्रीटमेंट नहीं लेना, कोई फायदा नहीं होता। तो इससे आप दूर रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा है होम्योपैथिक से, क्योंकि लोग बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं होम्योपैथिक वालों के पास और वो कोई भी ट्रीटमेंट दे देते हैं और ले लेते हैं, तो उससे कोई लाभ होने वाला नहीं है। बहुत आते हैं मेरे पास। और इसमें मैं आपको बता दूं, जो लक्षण मैंने आपको बता दिए हैं, आपको परहेज बता देता हूं। चावल, खटाई और ठंडी चीज़ों का परहेज बिल्कुल बंद, ये आपका परहेज है। ठंडी चीज़ें और चावल, खटाई, ये परहेज आपका बिल्कुल एकदम, आपको इसमें आपको ये चीज़ें बंद करनी पड़ेंगी, निषेध है बिल्कुल। इसमें कुछ लोग होते हैं कि ड्रिंक्स करते हैं, वो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं ज़्यादा परहेज बताता नहीं हूँ। कोई अगर इसमें स्मोकिंग कर रहा है तो वो कर सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, क्योंकि ये आवाज़ के सिम्टम्स हैं जो ब्रेन से कानों में आते हैं, या ब्रेन की आवाज़ कान में आना। और ये ब्रेन से वायु जो निकलती है कान में, एक हवा पासिंग, एक प्रेशर आपको महसूस देगा। और इसमें आवाज़ जो, जब ये दोनों साथ मिल जाते हैं तब बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है, और इसमें आपको डर भी लगेगा, घबराहट भी होगी। तो ये सिम्टम्स इसमें बहुत ही बुरे सिम्टम्स होते हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और इसमें आपको परहेज मैंने आपको बता दिया है क्या खाना है। और इसमें आप ले सकते हैं ग्रीन सब्जी का सेवन ज़्यादा करें, सलाद ज़्यादा खाएं। जितना आप सलाद खाएंगे उतना आप बचेंगे। चीनी का प्रयोग कम करें। चीनी की जगह अगर आप धागे वाली मिश्री जो होती है उसको आप अगर यूज़ करें तो ज़्यादा आपको इसमें लाभ मिलेगा। और चीनी का प्रयोग, इसमें कोई भी केमिकल्स से आप बचेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। कोई भी केमिकल्स की कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ना पिएं, इससे आपको बचना है। और ये सिम्टम्स जो हैं आपके बढ़ेंगे नहीं। जब भी आप इसमें कोई भी कोल्ड ड्रिंक्स या ठंडी चीज़ का सेवन करेंगे या सर पे ठंडा पानी डालेंगे, तभी ये आपकी प्रॉब्लम्स बढ़ेगी। या सर्दी है, सर्दी में अपने आप को इसमें आप कोई कैप वगैरह लगा के रखें गर्म, इससे आपको बचाव होगा काफ़ी सर्दी में। और गर्मी में आप गुनगुने पानी का ही सेवन करें। और गुनगुना पानी जो तासीर जो होती है ठंडी नहीं होनी चाहिए, उसी से स्नान करना चाहिए। तो ये सिम्टम्स जो है आपके बढ़ेंगे नहीं, रुक जाएंगे। और ये आवाज़ आपकी बढ़ेगी नहीं। वायु का पास होना कान से या प्रेशर बनना, प्रेशर की तरफ बाहर की तरफ एक वायु निकलती है, वो भी आपकी कम हो जाएगी, बढ़ेगी नहीं। लेकिन इसमें आपको दवाई तो खानी पड़ेगी। आप इसमें दवाई मंगा सकते हैं हमारे क्लिनिक से। ये नंबर चल रहा है नीचे, व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप दवाई ऑर्डर कीजिए। इसकी आप प्रोफाइल में जाइए, डीपी में आपको सब डिटेल्स मिल जाएंगी। और आपके जो जो टीनी टस के जो आपके सिम्टम्स हैं ये आपके ठीक होंगे और ये कभी भी वापस नहीं आएंगे। ट्रीटमेंट कोई ज़्यादा बड़ा ट्रीटमेंट नहीं है, कोई बड़ा ज़्यादा कोर्स नहीं है, 4 से 5 महीने का कोर्स होता है और ये सिम्टम्स इजीली चले जाते हैं। और आप अपने आप को सुरक्षित रखिए, क्योंकि ये प्रॉब्लम्स जो मैंने आपको बताई अगर आपको हो रही है तो ये परहेज पर आ जाएं और इस वीडियो को शेयर करें ताकि लोगों तक पहुँचे और वो अपने आप को स्वस्थ रख सकें। और इसी के साथ वीडियो में समाप्त करता हूँ। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूँगा। नमस्कार। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया। देश में ही नहीं, विदेशों में भी हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।